गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे वी आर गोइंग टू रीड अवर न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 10, आउ एंड आउट। व्हाई डज फार्मर क्रॉप गेट स्पॉइल सम टाइम, टेक द करेक्ट रीजन। फार्मर की क्रॉप क्यों खराब होती है? वेदर इज टू कोल्ड फॉर क्रॉप, सोयल इज गुड फॉर क्रॉप, रॉन्ग। व्हाट इज वेदर इज हॉट फॉर क्रॉप, देयर इज हैवी रेनफॉल, देयर इज नो वेरी लिटिल वाटर फॉर द क्रॉप, insects destroy the crop, the farmer does not care of the crop। ठीक है। Next, read the story of about a farmer who went to work because he could not grow any crop due to the cold weather। Aziz Butt was a poor farmer from Kashmir। Farmer who went for work because he could not grow any crop due to the cold weather। Aziz Butt was a poor farmer from Kashmir। One year the winter was very harsh। Aziz could not grow any crop in the field because so he went to the city in the search of food। Aziz Butt was a poor farmer, वो एक गरीब किसान था कश्मीर से। One year एक साल weather was very cold, बहुत ज़्यादा ठंड हो गई। Aziz could not grow any crop in his field, so he went to the city, तो वो शहर चला गया in search of work। Aziz went to the house of a rich man called Khawza। He was surprised to see the rich man at the first, he could not speak a word in front of him। Aziz went to the house of a rich man, वो एक अमीर आदमी के घर गया called Khawza, जिसका नाम Khawza था। He was surprised, वो हैरान हुआ to see such rich man, इतने अमीर आदमी को देख के। At first that first time he could not speak, वो एक भी word नहीं बोल पाया in front of him, उसके सामने। Noble sir, दयालु श्रीमान, I am poor man, मैं गरीब आदमी हूँ। I have left my wife, मैं अपनी बीवी को छोड़ के आया हूँ, and children in the village to earn the money, please give me some work। श्रीमान, मैं गरीब आदमी हूँ। I left my wife and children, अपने बच्चों और परिवार को छोड़ कर आया हूँ to village, गांव में, to earn money, पैसे कमाने के लिए। Please give me some work, मुझे कुछ काम दे दो। You may work in my house, you will get the half bag of paddy as your monthly wages beside the free boarding and loading, but mind you, if you are not able to complete the task given to you, you will have to pay the fine। You may work in my house, तुम मेरे घर में काम कर सकते हो। You will get the half of paddy bags, तुम धान का आधा बोरी ले सकते हो as a monthly wages, महीने की तनख्वाह के रूप में। Beside the free boarding and loading, और boarding और loading free होगी, but mind you, मगर ध्यान रखना, if you were not able to complete the task given to you, तुम्हें दिया हुआ काम अगर पूरा नहीं हुआ, you will have to pay the fine, तुम्हें फाइन पे करना होगा। Aziz was very happy, Aziz काफ़ी खुश था। He worked hard, वो उसने काफ़ी मेहनत करी। Morning to night, please his master, अपने मालिक को खुश करने के लिए। At the end of 4 months, 4 महीनों के बाद, Aziz wanted to go home, वो घर जाना चाहता था। Master, I would like to go and visit my family, मैं अपने परिवार के पास जाना चाहता हूँ। Please give me my wages, you have promised, वो wages दे दो जो तुमने promise किए थे। Khawza Sahib was not at all pleased, वो काफ़ी खुश नहीं हुआ। To hear this, इस बात को सुनकर, Aziz, I certainly pay your wages, मैं तुम्हारे wages दे देता before I do so, इससे पहले मैं ये करूँ। Go to market and get some आउ and आउच, कुछ आउ और आउच ले आओ। You come with, if you come with them, अगर तुम उनके साथ वापस आए, I will give you the 100 stroke of my can instead of your wages, मैं अपने 100 can दे दूँगा तुम्हें उन वे तुम्हारे wages के बदले। If you come back without them, अगर तुम उसके बिना आए, I will give you 100 stroke, मैं तुम्हें 100 बार मारूंगा, my cane, छड़ी, instead of your wages, तुम्हारे किराए के अलावा। वो उसको मजदूरी देने की जगह छड़ी से पीटने की बात करता है।
आउ एंड आउच आई हैव नेवर हर्ड ऑफ सच थिंग्स, मैंने ऐसी कोई चीज़ नहीं सुनी। हाउएवर इफ आई ब्रिंग बैक यू आस यू विल पे माई वेजेस, तुमने कहा है कि तुम मेरी दिहाड़ी दे दोगे। आई विल बी ग्लैड टू, मैं देकर खुश होऊंगा। खावजा न्यू द अजीज कुड नॉट ब्रिंग बैक समथिंग, वो कुछ नहीं लाएगा। ही वॉज दैट फॉर सेल इन एनी मार्केट, क्योंकि ये किसी मार्केट में बिकता ही नहीं है। एंड ही वुड पनिश हिम, और वो उसे सजा देगा। ऑल इज मिनिस्टर वुड सर्वेंट वुड नेवर आस्क फॉर वेजेस, और इसके बाद कोई उससे मजदूरी नहीं मांगेगा। आह व्हाट अ फूल आई मेड ऑफ हिम, ही एंड द अदर सर्वेंट विल नेवर आस्क फॉर देयर वेजेस। आह कितना मूर्ख है, आई हैव मेड ऑफ हिम, मैंने उसका मूर्ख बना दिया। वो और बाकी नौकर दोबारा कभी दिहाड़ी के बारे में बात ही नहीं करेंगे। अजीज रोम अबाउट द मार्केट, अजीज़ पूरी मार्केट घूमता है। वेंट फ्रॉम शॉप टू शॉप इन सर्च ऑफ आउ एंड आउच बट नो शॉपकीपर हैड द थिंग्स, मगर किसी दुकानदार के पास वो नहीं मिलते। अजीज़ अंडरस्टैंड दैट हिज मास्टर वॉज मेकिंग फूल ऑफ हिम एंड ही डिसाइडेड टू आउट विट हिम, और उसने सोचा वो उसे मजा चुखाएगा। ही बॉट द टू ग्राउंड्स, वो दो ग्राउंड्स लेके आया। मेड अ होल इन दैम, उनमें होल बना दिया। पुट अ बी इन वन एंड अ वेब्स इन अदर। अजीज़ पैक द ग्राउंड इन अ ओल्ड न्यूज़पेपर एंड टाइड देम विद द ड्राइड स्ट्रिंग देन हरी बैक टू हिज मास्टर हाउस। ही बॉट द टू ग्राउंड, उसने दो घीये लिए। मेड अ होल, उनमें एक छेद किया। पुट अ बी इन टू वन, एक छेद में मधुमक्खी डाली। एंड अ वेब्स, दूसरे में भी बीरड़ डाला। एंड पैक द ग्राउंड इन द ओल्ड न्यूज़पेपर, उन्हें पुराने अखबार में लपेट दिया। टाइट दैम, उन्हें बांधा। विद ड्राई स्ट्रिंग, सूखे हुए धागे से। देन टर्न बैक टू हिज मास्टर हाउस, और अपने मालिक के घर की तरफ चल पड़ा। वैन खावजा साहिब सा द पैकेट इन अजीज हैंड, ही वॉज टेकन बैक, जो वो लाया है। वेयर इन द वर्ल्ड हैव यू बीन, तुम दुनिया में कहाँ चले गए थे। मास्टर आई हैव बीन रोमिंग फ्रॉम स्ट्रीट टू स्ट्रीट इन सर्च ऑफ आउ एंड आउच, मैं गलियों में घूम रहा था आउच आउच की सर्च में। एंड आई हैव ब्रॉट देम फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए ले आया हूँ। ऑल सर्वेंट स्टूड वॉचिंग, सारे नौकर खड़े होकर देख रहे थे। वट यू हैव गॉट, लेट मी सी, तुम्हें मिल गए, मुझे देखने दो। अजीज़ गेव द पैकेट टू हिज मास्टर, अजीज़ ने पैकेट अपने मास्टर को दे दिया। खावजा साहिब अनडिड द रैपिंग, उन्होंने कवर उतारा। एंड ही हैड नाउ टू स्मॉल ग्राउंड्स इन द हैंड, उनके हाथ में दो छोटे छोटे घीये थे। दीज आर टू कॉमन किचन गार्डन ग्राउंड, ये कॉमन घीये हैं। दे लुक कम्प्लीटली एम्प्टी, ये खाली है। मास्टर पुट योर फिंगर इन साइड एंड सी, इन दोनों में उंगली डालो और देखो। रिच मैन फ्रोन, अमीर आदमी हैरान हुआ और गुस्से से मुंह बनाया। स्ट्रक अ फैट फिंगर इनसाइड द ग्राउंड, उसने एक घीए में फिंगर डाली। आउच, उसे मधुमक्खी ने काट लिया। सी दैट ग्राउंड हैड अ आउच इन इट, पिट योर अदर फिंगर इन अदर वन यू विल फाउंड द आउच, और आप दूसरे में जब डालोगे तो आउच मिल जाएगा। ऑल द सर्वेंट स्माइल, सभी नौकर मुस्कुराने लगे। दे न्यू अजीज हैज आउटविटेड हिज मास्टर, कि अजीज़ ने अपने मालिक को ही आउटपिट कर दिया है, मीन्स उसको हरा दिया है। द मास्टर डिड नॉट पुट द फिंगर इन अदर ग्राउंड, उसने दूसरे घीए में उंगली नहीं डाली। बट ही गिव द अजीज एंड सर्वेंट हिज वेजेस, उसने सभी नौकरों को उनकी तनख्वाह दे दी। यहाँ पर आपने क्या करना है, इनके साथ जैसे लॉक है इसको अनलॉक करके सेंटेंस को लिखना है। जैसे यू नीड अ की टू अनलॉक द पैडलॉक That was very unkind of you.